नमस्ते, वेलकम टू माय चैनल खांसी का फौरी इलाज। नुस्खा: अदरक का अर्क निकालें और इसे शहद में मिलाकर बच्चे को दें। खांसी का खात्मा हो जाएगा। आटे का छान 5 टोले लें और इसे पानी में डालकर खूब उबालें और हस्बे मंशा इसमें नमक या मीठा शामिल करके इस पानी को पिएं। खांसी ख़त्म हो जाएगी। सर्द पानी हरगिज़ इस्तेमाल न करें। उबली हुई अंडे की जर्दी लें और इसे शहद में मिलाकर खाएं। इस अमल से खांसी में काफ़ी अफाका होगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें।